हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम ब्यूटीफुल सा बोट नेक ब्लाउज का डिजाइन बनाना सीखेंगे। बट उसके पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए गाइस अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे ब्लाउज की लंबाई 13.5 लिया है। शोल्डर और आर्महोल दोनों मैंने यहाँ पे 6 लिया है। ब्लाउज का चेस्ट का चौड़ाई मैंने यहाँ पे 10 लिया है। मैं यहाँ पे गले की चौड़ाई 3 इंच ले रही हूँ और गले की लंबाई मैं यहाँ पे 3.5 इंच ले रही हूँ। अब हम यहाँ पे इस तरह का एक बॉक्स बना लेंगे। अब गाइस देखिए, मैं इस पर गोल गले का शेप दे रही हूँ। अब गले की टोटल लंबाई मैं यहाँ पे 10 इंच ले रही हूँ और यहाँ से मैं 3 इंच ले रही हूँ। अब यहाँ पे भी मैं एक बॉक्स बना लूंगी। अब गाइस देखिए, मैं इस पर किस तरह का डिजाइन का शेप दे रही हूँ। तो देखिए गाइस, मैंने इस पर शेप दे दिया है। अब मैं इसकी अच्छे से कटिंग कर लूंगी। तो देखिए गाइस, मैं इसको बनाने के लिए अभी नेट फैब्रिक का भी यूज कर रही हूँ, तो अब मैं उसका भी कटिंग कर लूंगी। तो देखिए गाइस, मेरा यहाँ पे दोनों ही पार्ट का कटिंग बहुत अच्छे से हो चुका है। अब चलिए मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ।
देखिए गाइस, हमारा यहाँ पे ब्यूटीफुल सा बोट नेक ब्लाउज का डिजाइन बनके एकदम कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस, अगर आप लोग को आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और राम राम।